है कभी सोचा है हिचकी क्यों आती है? अचानक हिक्का, लोग कहते हैं हिचकी इसलिए आती है क्योंकि कोई तुम्हें याद कर रहा होता है। ये साइंटिफिक रीजन नहीं है, अब सिंपल साइंस समझते हैं। हिचकी का रीजन होता है डिफ्राम एक मसल है जो लंग्स के नीचे होती है और सांस लेने में हेल्प करती है। कभी कभी डिफ्राम अचानक झटके से कुंठन हो जाता है। इस झटके के साथ थ्रोट के अंदर का फ्लप अचानक बंद हो जाता है। इसी वजह से हिट की आवाज निकलती है। इसी को हिचकी कहते हैं। ये झटका क्यों लगता है? जब हम बहुत फास्ट या बहुत ज्यादा खाना खा लेते हैं या अचानक ठंडी या गर्म ड्रिंक पीते हैं तो स्टमक फूल जाता है।